स्वागत है फ्रेंड्स मेरे YouTube चैनल में। आज मेरे पास एक जियो का मोबाइल आया है, जियो F220। तो मैं आपको इस मोबाइल में बताऊंगा क्या प्रॉब्लम है। अभी फ़िलहाल मोबाइल चालू हो रहा है, फिर आपको मैं बताऊंगा इसमें कौन सी प्रॉब्लम जा रही है, कहाँ से जा रही है। बने रहिए आप लोग वीडियो में। तो फ्रेंड्स फाइनली देखिए मोबाइल ओपन हो चुका है। जो ओपन होने के बाद जो इसमें आवाज़ आती है चालू होने का, वो नहीं आ रहा है इसमें। जो है फ्रेंड्स ये जो है स्पीकर का प्रॉब्लम है इसमें। ये देखिए ये मॉडल है जियो का फ्रेंड्स, जियो F220 भी है, ये 220 भी मॉडल है फ्रेंड। देखिए इसमें जो फ्रेंड्स प्रॉब्लम है वो माइक का, वो सॉरी स्पीकर का प्रॉब्लम है। ये वाला जो स्पीकर जो है हमारा काम नहीं कर रहा है, ये देखिए। इससे फ्रेंड्स पहले जो देखिए मैंने यहाँ पे जो है नेटवर्क का काम किया है, जो आज तक चल रहा है। मतलब फ्रेंड्स ये मेरे पास मोबाइल जो है करीबन 6 महीने बाद आया है, और इसमें जो अभी प्रॉब्लम जा रही है स्पीकर की जा रही है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं चलिए आपको स्पीकर की जो है सप्लाई चेक करके बता दे रहा हूँ। हमारा जो कौन सी पॉइंट में सप्लाई आ रहा है, कौन सा पॉइंट में नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए माइनस जो पॉइंट है यहाँ तक की ये सप्लाई आ रहा है। हमारा स्पीकर का जो प्लस पॉइंट है वहाँ तक सप्लाई नहीं जा रहा है, जिसके कारण जो है हमारा स्पीकर बज नहीं पा रहा है यहाँ फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए कॉइल लगी होती है, जो ये हमारा जो ये डायोड है प्लस का। इसके बाद जो है यहाँ पे ये जो स्पीकर आईसी जो लगी होती है वहाँ पे कॉइल लगा होता है। तो फ्रेंड्स हमें यहाँ से जंपर करके हमें स्पीकर के कॉइल पकड़नी है। हमें यहाँ से जंपर उठा के ये जो स्पीकर के पास जो आईसी लगी है, आईसी के बाजू में एक छोटी सी कॉइल है, कॉइल पे हमें ये जंपर करना है। तो फ्रेंड्स हमारा जो फाइनली जो है प्रॉब्लम 100% वर्क होने लगा, हमारा स्पीकर जो है बजने लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मैं सबसे पहले इसमें जो है एक जंपर कर ले रहा हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें यहाँ पे एक बारीकी सी जंपर कर लेनी है, देखिए। हमें कुछ इस तरीके से कॉइल जो है कॉइल की जस्ट बाजू में करनी है। वहाँ पे छोटा सा जो पॉइंट दिख रहा होगा आपको, ये देखिए। हमें यहाँ से करके ये जो है ड्राइवर के पास ये कॉइल पे जंपर कर दी है। अब चलिए फ्रेंड्स इसके बाद जो मैं आपको स्पीकर चेक करके बताऊँगा आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है। जो भी भाई मेरे चैनल पे नए हैं, अगर उन्होंने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी तो जितने से जितना हो सके लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। तो फाइनली हमारा जंपर करने के बाद हमारा मोबाइल जो है चालू हो रहा है। यहाँ पे हमने आपको जूम प्ले करके बताऊंगा हमारा जो स्पीकर का जो आवाज़ है वो आ रहा है या नहीं। देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा जो स्पीकर का जो प्रॉब्लम था 100% सोल्व हो चुका है। इसकी आवाज़ आपको आ रही होगी, हल्का सा स्पीकर जो है ख़राब होने के कारण फटी हुई आवाज़ आ रही है। ये देख सकते हैं आप आवाज़ आ रहा है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा हमारा जो स्पीकर जो था पहले फटी हुआ आवाज़ आ रहा, तो हमने जिसके कारण जो हमारा वो वाला स्पीकर चेंज कर दिया है जो था, इसमें हमने दूसरा स्पीकर डाला है। इसके बाद जो है मैं आपको साउंड क्वालिटी सुनाऊंगा।
हमारा जो स्पीकर का जो साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है, फटा हुआ आ रहा है, उससे अच्छा ज़्यादा क्लियरिटी आपको सुनने को मिलेगी। जो हमने स्पीकर इसमें दूसरा चेंज किया है, हमारा मोबाइल ओपन हो चुका है। मैं आपको यूट्यूब ऑन करके आपको आवाज़ सुना रहा हूँ। फ्रेंड्स, आप लोग को यहाँ पे आवाज़ जो है स्पीकर का काफ़ी क्लियरिटी सुनाई दे रही होगी। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छी आवाज़ आ रही है आपको स्पीकर से। इसमें जो फ्रेंड्स हमने जो है दूसरा स्पीकर डाला है, जो कि हमारा जो पहला स्पीकर था वो ख़राब हो चुका था, जिसके कारण हमारे स्पीकर का जो आवाज़ था बहुत फटा हुआ रहा था। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही अपने भाई को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।